like loaves on my face, stacking money bigger, going through the race, making haters sicker, get up on my case, only about figures, gotta get it all, never slip through my fingers. Ain't no last name. She ain't loyal, ain't no marriage, ain't no last name. So तो क्या बोले बे, फिलहाल तो अपने कच्चे को बाहर काटते हैं। तो भाई साहब अभी हम लोग कंपनी में फिर से एक्चुअली क्या फिर से भाई साहब आना जाना लगा ही रहता है भाई। मतलब मंथ में भाई साहब चक्कर लगाते महीना कब निकल जाता पता ही नहीं चलता। खैर आप सबको न्यू साल की हैप्पी न्यू ईयर। हाँ पता है मैं मतलब एक्चुअली थोड़ा ज़्यादा ही लेट हो गया। अरे कहाँ है लेट भाई, 15 दिन यानी पूरा आधा महीना लेट हो गया मैं। क्या बकूँ मैं अभी। चलो तो भाई अभी हम लोग भरने आए हैं। तुम लोग देख सकते तुमको दिखाते हैं ध्यान से। देखो इधर मैं नहीं दिख रहा बट इधर देखो ध्यान से। रे हाँ कंटेनर दिख रहा है, कंटेनर का डोर ओपन है। क्यों कल हमने भाई साहब कंटेनर को धोया था, अंदर से गंदा हो गया इसलिए हमने इसको धोया था। अभी आपको बताता हूँ पीछे, ठीक है। पहले तो मेरे को नमकीन खाना था, भूख लग रहा है थोड़ा सा। एक सेकंड भाई तुम लोग एक बार होता तो भाई साहब मैं मतलब इसे अपनी साबुड़ी को चलाना सीख गया, मतलब पूरी सीख गया। तो बस हाँ उसके लिए थोड़ा सा साइड में इफेक्ट डाल देंगे। वो पटाखा फूटता है वो वाला, ठीक है। एकदम मस्त होएगा। आज तो अपन गाड़ी चलाना खुद सीख गया। हाँ मतलब तो वो अलग बात है कि उसको कभी कभार कांड हो जाता है तो उसको क्या बात है सर, क्या बात है सर। लोग अभी हम लोग गाड़ी को उस साइड में खड़ा करने वाले हैं भाई। उस साइड में उसका मुँह मतलब अभी गाड़ी का मुँह यहाँ पर है और उसको यहाँ पर करेंगे क्योंकि सूरज यहाँ से निकल रहा है। आई होप यू गाइस अंडरस्टैंड। चलते स्टार्ट करते हैं। लाम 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 अभी कांच खोलते हैं चोरी। तो लोग ऐसा भी नहीं मिलता ना भाई। तो सीन क्या है मैंने तुम लोगों को जैसे बताया। अरे रुक जा सही सब कर जा, मेरे का वीडियो पूरा करना है भाई मैंने। फिलहाल तो यार फोन रखना पड़ेगा ना, काको मेरे को डाल देगा। तो मैं जैसे बता रहा था कि कल हमने कंटेनर धोया था तो इसके अंदर अभी क्या है ना थोड़ा सा हल्का पानी है और अंदर मतलब एक्चुअली में कहीं पर भी जाओ पानी वाला सीन तो नहीं होना चाहिए ना यार। लोड भर रहा हो तुम लोग। तो इस सूर्य देव इधर से उग रहे, वहाँ से उग रहा है तो इसलिए हमने इसको यहाँ से क्या था कि जल्दी सूख गए। ये एंट्री तो हो चुका है, गाड़ी कब बुलाएंगे अंदर पता ना। ऐसा अभी लोग मैं बहुत महाराष्ट्र में जैसे मुझे तो राजस्थान भाई कल रात को काकू रुके ही नहीं इतने भाई यार कहाँ बोलते हैं। तो वैसे सफाई कर लेते हैं फिर यहाँ से हम चलाएगा सीधा है स्टैंड लाना पड़ेगा सीधी बात। अबे हैंड ब्रेक तो लगा वही ना, मैंने तो नोटिस नहीं किया। सीधा यहाँ पर ये लोग चर्चा कर रहे हैं। क्या क्या बात कर रहे हैं?
ये अब देखेंगे लगाने। अब गाइस समय है ना, अहमदनगर से आगे से एक टायर लेना है ड्राइवर साइड का, बिकॉज एक टायर घिस गया है, तो घिस गया है जो भी तुम बोल सकते हो। तो ये अहमदनगर के आसपास हम टायर लेंगे फिलहाल, तो इसको यहीं पे चला, इसको चलाना पड़ेगा। ठीक है ठीक है भाई। तेल का टंकी जगह तुम लोग कितना चला बताते हैं मैं तुमको। टन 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 408 किलोमीटर चल गया। चलो ठीक है, रवाना होता है। सर अभी हम लोग पहुंचे महाराष्ट्र में, एक्चुअली महाराष्ट्र में पहुंचे थे। अभी होटल पर रुके, अभी सब खाना वाना खाएंगे क्योंकि हमारा गैस का जो टंकी है वो ख़त्म हो चुका है। गैस का जो टंकी वो ख़त्म हो चुका है, इसलिए बना तो ना, पर इसलिए राजस्थान होटल पर है वही सब खाने के लिए। खाना वाना खा के वही सब पानी ठंडा है यार ज़्यादा ही, सोच रहे हैं वही सब झूल देंगे। अभी देखते हैं, नहाने का विचार तो है भाई मेरे, नहाएंगे जरूर नहाएंगे। हाँ रेडी। क्या देख रहे हैं मैं? उल्ला उल्ला हबीबी, ये दिख रहा तुमको? ये इसमें से आवाज नहीं आ सकती। ये तीन पिपड़ी है, क्या बोलते हैं यह जो दिख रहा है ना, इसके अंदर कूलेंट होता है। कूलेंट ये इंजन को ठंडा करने में मदद करता है, ठंडा रहने में मदद करता है एक्चुअली। तो यहाँ पे दाल बाटी खाते हैं, फिर मिलते हैं आपको। सही से नहा भी सकते हैं, बस अभी अंदाजा से अगर हम परसों पहुँचे तो हमें संडे है, तो संडे को खाली तो ना होने वाला, इसलिए अभी आराम से जाएंगे। और गाइस खाना खा के मिलते हैं आपसे। मार्केट में थोड़ा सा आराम करके निकलेंगे, बिकॉज क्या है कि आने वाला है परसों संडे, एंड हम पहुंचेंगे, अगर हम उसी हिसाब से चल रहे हैं जिस हम नॉर्मली चलते हैं, तो हम भी पहुंचेंगे परसों। और संडे को तो कहीं पर भी जाओ गाड़ी खाली नहीं होता आप लोगों को, तो इसलिए अभी हम लोग सोच रहे हैं कि भाई चलो आराम करते होते क्या करें। हाँ संडे आ रहा ना यार, संडे है तो वहीं पर खड़े रहे, इससे चलो आराम से चलो। लेके आ गया। अरे भैया पानी पीता है भाई, पानी पीने को गाइस। ताड़ो कने खतरनाक पड़ रहा है, इसलिए टायर बड़ा पत्ता भेजा वैसा नेम ठंडा बड़ा चिल्ड। भाई इन सबको तुम लोग इग्नोर कर सकते हो गाइस, ठीक है। हाँ इसको बोले तुम नोटिस करो, एक सेकंड गर्म पानी कहाँ से आया? अरे अब ठंडा पानी बहुत कठिन आ गया। अरे यार दोनों मत लगाई पे गया क्या बात है मैं भाई? अच्छा वहाँ 3 दिन मत लगे भैया के कोनो। इसको नोटिस करो। Welcome to Rajesh Radio. ठीक ठाक आवाज तो आ रही है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट टायर वाले स्टॉप पर जाकर, ठीक है। गाड़ी हाँ मैं कहीं बोले वैसे का खाली घंटी को जाएगा और सभी अब हाँ हवा शान आता करा
वीडियो में तो कुछ कैप्चर है ना हो रहा भाई, दिख ही ना रहा। फिर अभी हम लोग कर रहे हैं अपनी छबुड़ी की सफाई। छबुड़ी का लाइट बदलता है, बाहर से कुछ खास एक लाइट की हुई नहीं है, बाकी बंद है भाई। तुमको कुछ दिखना है यार, मैं बोलूँ क्या? खैर फिर बढ़िया। अभी तो फोटो तो रुका है, यहाँ से निकलेंगे हम सुबह, क्योंकि ये महाराष्ट्र का इलाका। बी अवेयर गाइस, इसके बारे में नहीं बोलो तो अच्छा रहेगा, ठीक है? ऐसे जस्ट मजाक कर रहा हूँ। अभी हम सुबह निकलेंगे यहाँ से, और तो यार आइसक्रीम खा लो गाइस, टाटा।